नमस्कार, आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए मोटो व्लॉग में। तो जैसा कि ठंड काफ़ी ज़्यादा है सुबह सुबह की। तो आज के इस मोटो व्लॉग में मैं कोई अन्य टॉपिक नहीं होने की वजह से सिर्फ और सिर्फ मोटो व्लॉग पोर्ट्रेट करने से वीडियोग्राफी आज का व्लॉग